अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख सकते हैं पानी ने पूरे इलाके को अपने घेरे में ले लिया है। बहुत सारे लोग जो है ना वो बेघर हो गए हैं। ना उनके पास रहने का ठिकाना है, ना खाना ना पीना। इंतज़ामिया पता नहीं कहाँ गुम है। इनको ऐसे ही बेयारो मददगार छोड़ दिया है। अब बंदा जाए तो जाए कहाँ? गरीब लोग। ये आप देख सकते हैं पानी कितना ज़्यादा है यहाँ पे। अल्लाह ताला से दुआ है कि हम सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। आप सब दोस्तों से यही इल्तिजा है कि आप भी दुआ करें कि अल्लाह पाक हमारे ऊपर रहम करे और ये बरसातें ख़त्म हो जाएं। इस व्लॉग का यहीं पे एंड करते हैं। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।